बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होगे, हैरियत से होगे। आपकी बहन जो है वो थोड़ी सी बीमार है क्योंकि मेरी जो इस टाइम तबीयत बहुत ख़राब और नया कोई व्लॉग नहीं है। मैंने कहा अपना इनबॉक्स क्लियर करते हैं। आज तकरीबन महीना हो गया इस व्लॉग को पड़े हुए। मैंने कहा आज इसको हम एडिट करते हैं। और ये देखिए पाकिस्तान की सफाई का निज़ाम देखिए, मैं इतना हैरान। ट्रेन स्टेशन पाकिस्तान का, वो भी गवर्नमेंट का, इतना क्लीन। और ये बात ना काबिल यकीन है, मैंने फ़र्स्ट टाइम जो है वो ऑरेंज ट्रेन का सफ़र किया है। और यकीन करें सारा टच सिस्टम है और इतनी क्लीनिंग, पब्लिक टॉयलेट इतने साफ़ जिस तरह के मॉल्स की होते हैं सेम वैसे। मैं बड़ी इम्प्रेस हूँ सफाई का। इतना अच्छा निज़ाम है हमारे अपने पाकिस्तान में। लाहौर में इतने अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट बन रहे हैं, बहुत इम्प्रेसिव है माशाल्लाह। ऊपर से ट्रेन की जो राइड थी वो इतनी ज़बरदस्त थी। हम यहाँ पे जा रहे थे, मेरे हस्बैंड के फ्रेंड की तरफ से एक छोटी सी दावत थी और आज हम वहीं पे जा रहे थे। मेरे हस्बैंड जो है वो अपने फ्रेंड के साथ थे और मैं बच्चों के साथ थी क्योंकि ऑब्वियसली हम उनके साथ नहीं हो सकते थे। तो उन्होंने आना था, अपने दोस्त के साथ थे हमारे साथ ही, लेकिन जेंट्स की साइड पे थे और मैं थी अपने दोनों बच्चों के साथ लेडीज़ साइड पे। और बड़ा मज़ा आया। यकीन करें हमारा एक्सपीरियंस इतना अच्छा रहा माशाल्लाह, इतना ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रहा। ये बहुत अच्छी जो है काविश है हुकूमत पाकिस्तान की कि उन्होंने इतना ज़बरदस्त बनाया है। जिन्होंने नहीं ट्रैवल किया ना, मैं उनको ज़रूर रेकमेंड करूँगी, आपने ज़रूर जाना है। क्योंकि मुझे बाहर का तो नहीं पता, लेकिन यहाँ पे जो उन्होंने ये चीज़ बना दी है ना, अनबीटेबल, ज़बरदस्त माशाल्लाह। इतना ज़्यादा क्लीनिंग, ज़बरदस्त। और हस्बे ममूल हमेशा की तरह मेरे बेटे को जो है वो वॉशरूम आ गया और हमें मौका मिला कि हम जो है पब्लिक टॉयलेट भी देखें। और इतना क्लीन पब्लिक टॉयलेट, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। और आपको बता रही थी कि मेरे हस्बैंड को मिले हुए थे पासेस उनके फ्रेंड की तरफ से किसी रेस्टोरेंट के, और आज जो है हमने वहाँ पे जाना था। थे तो हम अकेले ही बैठे हुए अपने जो है बच्चों के साथ में, लेकिन बड़ा मज़ा आया। वो मेरे हस्बैंड जो है वो अपने फ्रेंड के साथ बैठे हुए थे और मैं बच्चों को लेके अलग बैठी हुई थी, लेकिन ज़बरदस्त एक्सपीरियंस था, बड़ा मज़ा आया। और मेरा बेटा बड़ा खुश था। उसने कहा था कि मम्मा मुझे ट्रेन का सफ़र करना है, और ये उन्हीं की जी फरमाइश के ऊपर हम जा रहे थे। नहीं तो हमने जाना था ऊबर पे, क्योंकि वो भाई जो है वो हमें ऊबर करवा के दे रहे थे। लेकिन ये राइड ज़्यादा अच्छी थी, तो मेरे हस्बैंड ने भी कहा कि चलो इसी बहाने जो है हम ऑरेंज ट्रेन की राइड भी कर लेंगे और इंजॉय भी कर लेंगे। और जो है वो बड़ा हम लोगों ने इंजॉय किया है। जिन्होंने ने नई राइड किया है ना, वो लास्ट में ट्राई करें यार। जो बस इन्होंने स्टार्ट की थी उससे 1000 गुना ज़्यादा अच्छी है। और तकरीबन हम लोग 5 से 10 मिनट में पहुंच भी गए थे। ना ट्रैफिक का इशू, ना किसी चीज़ का इशू, सीधा हम वहाँ पे पहुँचे। और सिटिंग एरिया आउटस्टैंडिंग आउटस्टैंडिंग माशाल्लाह, ज़बरदस्त। मेरा दिल खुश हो गया। यकीन करें, आप कहेंगे अब तारीफ़ करी जा रही हो, क्योंकि तारीफ़ के काबिल है ये, जितना उन्होंने ज़बरदस्त बनवाया था। और मेन्यू में आज हमने लिया था बीफ़ बर्गर। मैंने फ़र्स्ट टाइम बीफ़ बर्गर ट्राई किया है, लेकिन मुझे कोई इतना ख़ास नहीं लगा कि हल्की सी स्मेल थी मेरे ख़्याल से बीफ़ बर्गर में। शायद लोगों को वो खुशबू लगती हो, लेकिन मुझे वो ज़रा थोड़ी सी स्मेल लगी थी, मुझे ज़रा मज़ा नहीं आया। लेकिन जो है वो यहाँ पे जो है मेरे हस्बैंड के फ्रेंड जो हैं वो साथ वाले टेबल पे जाके बैठ गए थे, ताकि थोड़ी देर इधर आ जाए, कि सुबह ज़िद कर रहा था कि पापा हमारे पास आए। और बड़ा अच्छा रेस्टोरेंट था, बड़ी अच्छी वाइब्स थी। सारा जो है स्टाफ बड़ा कोऑपरेटिव था। और चिकन पैटी बर्गर काफ़ी अच्छा था, लेकिन बीफ बर्गर बहुत स्मेली सा था, मुझे अच्छा नहीं लगा। शायद आपको अच्छा लगा हो। और आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा हो तो आपने लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करना है, और मेरे लिए दुआ ज़रूर करनी है इंशाल्लाह, ताकि मैं दोबारा से नए नए व्लॉग आपके लिए शूट कर सकूं। और मेरी बेटी को देख के माशाल्लाह माशाल्लाह लाजमी बोला करें, वो बहुत बीमार है। और आपकी रिक्वेस्ट है, बच्चे सारे एक जैसे होते हैं, बच्चों को देखकर माशाल्लाह लाजमी बोला करें। अल्लाह ताला जो है सबके बच्चों को अपनी जो है हिफ्ज़ व ईमान में रखे और नज़र बद से बचाए, आमीन सुम्मा आमीन। और ये चिकन पैटी बर्गर काफ़ी अच्छा था काफ़ी। लेकिन बीफ बर्गर में बहुत स्मेल थी, बहुत शदीद स्मेल थी। मुझे तो कोई इतना ख़ास अच्छा नहीं लगा, मैंने तो घर आके ही खाना खाया, लेकिन बहुत मज़ा आया हमें।
मिलते हैं एक नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।